यस क्रिश वैभव वैभव लक्ष्येंद्र ऑल ऑफ यू नीड टू स्विच ऑन योर कैमरा वैभव वैभव कैन यू हियर मी यस वाई योर कैमरा इज नॉट स्विच ऑन प्लीज स्विच ऑन योर कैमरा सर, मेरी तरफ से तो आने सर नो इट इज नॉट ऑन बेटा वैभव स्विच ऑन योर एक कैमरा मिनट सर, तो मैं देखता हूँ कोई प्रॉब्लम हो रही है। किस किस बच्चे ने होमवर्क नहीं भेजा जो कहा था आप लोगों को होमवर्क के लिए लक्ष्य सब मैंने भेज पाई। आपने भेजा लक्ष्येंद्र लक्ष्येंद्र कैन यू हियर मी सर, यस हैव यू सबमिटेड योर होमवर्क मैं भूल गया था सर, मैंने नोट्स बना लिए हैं सारे। खाना खाने भूल गए थे आप क्या पूछ रहा हूं मैं आपसे आपने खाना खाना छोड़ दिया था क्या या भूल गए थे खाना खाना यस सर, संस्था आप ये कैसे भूल गए आंसर मी आई कैन नॉट हियर यू लक्ष्येंद्र। यस सर आई एम आस्किंग यू व्हाई यू हैवंट सबमिटेड वैभव स्विच ऑन योर सर कैमरा। कैमरा ऑन है वैभव सर ऑन शो नहीं हो रहा। नहीं हो रहा बेटा, रिजॉइन कर। यस सर ओके, सो इन द लास्ट क्लास वी वर स्टडिंग अबाउट सेपरेशन ऑफ सॉलिड एंड लिक्विड। सो वी वर स्टडिंग अबाउट सॉलिड एंड लिक्विड मिक्सचर। वे करना ओके, सो वी नीड टू स्टडी अबाउट सेपरेशन ऑफ सॉलिड एंड मिक्सचर, एंड इन दैट वे वी हैव स्टडीड अबाउट फिल्ट्रेशन एंड वी स्टडीड अबाउट सेंट्रीफ्यूगेशन। एम आई राइट? यस सर नाउ वी विल बी फोकसिंग ऑन इवेपोरेशन, सो लेट अस हैव अ लुक ऑन दैट ऑल्सो। सर आपने क्वेश्चन भी दिया था सर होमवर्क में बताओ क्या होमवर्क था। सर हम एग को सर बॉईल करते हैं तो सर वो लिक्विड से सॉलिड क्यों हो जाता है बताओ। सर क्योंकि जो उसके अंदर से जो प्रोटीन्स होते हैं सर हीट करने पर सर जो उनके प्रोटीन्स है वो एक साथ लिंक करते हैं सर दूसरे प्रोटीन के साथ तो सर वो जब लिंक करते हैं तो सर वो एक सॉलिड बना लेते हैं आई एम राइट अदर्स वांट ट्राई? यस
Yes, you are right. So what happens when you heat an egg, the protein present in that undergo, they try to resolve themselves. And on that way, they get entangled so much that, that a chemical change takes place and they get converted into solid form. So it's a chemical change, not a physical change. Understood? Yes, sir. Okay. So now we are going to discuss a new topic, which is evaporation. Okay. So, what is evaporation? You know that evaporation is a process of converting liquid into gas. Am I right? Yes, sir. And yes, you sir. Know yes, sir. That, and you know that rate of evaporation increases on increasing temperature. So when you increase temperature, rate of evaporation also increases. Am I right? So what I'm going to do, I took a tripod stand and a burner beneath that. That there's a wire gauge, this is a wire gauge. Okay, I took a china dish and took salt solution in that and started heating it. What will happen? Water will start evaporating. As temperature increase, rate of evaporation will also increase. Am I right? Yes, am I right here? So as temperature increases, rate of evaporation also increases. And as rate of evaporation increases, you find more and more water is getting converted into liquid vapors. Sorry, more and more water is getting converted into vapor form. And you will see at the end of the reaction, and or at the end of the process, all the water is evaporated and all you get is salt, which was earlier dissolved in the solution. Am I right? Yes, sir. Yes, sir. Krish Kumar, Krish Verma and Vaibhav, can we have a camera off here? Beta, academic se bol ke remove karwa do. Aap dono ko. But sir, camera to on hai. Ab on kiya tune? Hame sikha rahe ho? Sir, meri taraf se on sure hai. Vaibhav ko remove karwate hain. Vaibhav, tumhara camera off hai beta. Sir, meri taraf se on sure hai. Sir, tumhara on nahi beta ye. Mujhe mat banao. Dekho. ऐसे तुम्हारा माइक हो गया म्यूट, ठीक है? तो एवरीथिंग इज वर्किंग एब्सोल्युटली फाइन, आप कैमरा ऑन नहीं कर रहे हो, इस वजह से ऐसा हो रहा है. क्लास नहीं ले ली है तो यू कैन सिट एट होम, बट पढ़ रहे हो तो पूरे डिसिप्लिन से पढ़ो, कैमरा ऑन करके बैठो. अब आपने कैमरा ऑन किया है, स्टॉप फूलिंग योर टीचर. सो आई जस्ट सेड दैट by increasing the rate of evaporation, you can easily evaporate the water present in the solution and you will obtain your salt which was earlier dissolved in the sample. Now, mute your mic ko mute karo beta. So I have just took an image here. Can you see this image? Yes, sir. Yes, sir. This is how salt is left behind. So they tried doing this experiment, and but they observed that this is the salt left behind. And I hope this diagram is very clear to all of you, and this is also very clear to all of you. Is it? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Now, first of all, take a screenshot of this. Sir, done. Sir, taken. Okay. So now we will discuss a case where this particular thing comes in exam. What? Ab jo hum discuss karne wale hain, ye exam mein aata hai hamesha.
ठीक है, और बच्चे इसमें अटकते भी हैं। So this diagram is of separation of di from ink. Now what do you understand by di or ink? It's a colored liquid. Yeah, colored. Yes, it is a colored compound, but you can say it's a colored organic compound. And when this colored organic compound is mixed with water, we obtain ink. So you can see here that there is ink here. Can you see this ink here? Yes, sir. This is ink is basically dye in water. Now, if I need to separate dye from water, technique which I am going to use is evaporation. And in the process of evaporation, I will take a beaker and I will take some amount of water in that. Okay. I will keep it on the tripod stand burner beneath and keep that chandish on that beaker. But why I am doing this? Why I am not doing direct heating? Remember, this is your indirect heating. This is how we do indirect heating. So what is indirect heating? So suppose you are baking tortilla at your home. So while baking tortilla, tortilla nahi pata to mera roti ki baat kar raha hu main. So while baking your roti, what you do? You take a tawa and put that tawa on the burner. And start baking your roti on that. और रोटी जब पक जाती है बेटा तो वो जो आपने हीटिंग करी वो डायरेक्ट हीटिंग हो गई क्योंकि आपने उसको डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में रखा है हीट के. Am I right? Yes, sir. Yes, sir. ठीक है, पर अगर मैं अब आप सभी ने कहानी सुनी होगी बीरबल की खिचड़ी वाली, है ना? Yes, sir. अब उस तरह की कहानी कुछ थोड़ा समझते हैं. सपोज ये बीरबल की हमारी खिचड़ी थी, उसका कंटेनर था ये, ठीक है, और ये रहा पानी का कंटेनर, उसकी आग लगा रखी है, भाप निकल रहा है, ये भाप इसको गर्म कर रहा है और ये एक दिन में जाके तैयार हुआ. तो ये जो इस तरह के हीटिंग को हम क्या बोलेंगे? इनडायरेक्ट हीटिंग, है ना? क्योंकि मैंने इसको डायरेक्ट बर्नर नीचे नहीं रखा, मैंने इसको रखा भाप के नीचे. समझ रहे हो? ये जो भाप है ये भाप कैसे जनरेट हुआ? डायरेक्ट हीटिंग जनरेट हुआ. लेकिन ये जो कंटेनर को, खिचड़ी की कंटेनर को जो हीट दे रहा है, दैट विल बी इनडायरेक्ट हीटिंग. एम आई राइट? यस सर. ठीक है सर. हाँ लेकिन सर बीरबल की खिचड़ी में सर उसने पानी तो नहीं रखा था, उसने सर बहुत ऊपर बीक कर तो कर दिया. छोड़ दे बेटा, मैं तो बस ऐसी एग्जांपल ले रहा हूँ कि थोड़ा दूर रखा हुआ है, ये गर्म पानी था, इससे भाप था और भाप ने इसको गर्म कर दिया. तो इसको आग ने गर्म नहीं किया, इस भाप ने गर्म किया. तो ये इनडायरेक्ट हीटिंग हुई ना. अब इतनी कहानी मत जाओ, मुझे तो बीरबल और अकबर की कहानी भी नहीं पता है इतना. ठीक है, मैं बस आपको इनडायरेक्ट हीटिंग समझाना चाह रहा हूँ. अंडरस्टूड? ठीक है जोशना. यस सर. हाँ तो अभी बीरबल की खिचड़ी छोड़ते हैं, ये जो खिचड़ी यहाँ बन रही है इसको क्लियर करते हैं पहले. चलिए now separation of dye from ink is being studied here. I said we are going to do indirect heating. Why we are doing this? Very important question. Why we do indirect heating? Exam mein aata hai. To indirect heating isliye karte hain hum kyunki direct heating karne pe uncontrolled heating hoti hai. Direct heating jo hai wo aapko uncontrolled heating deta hai. और अनकंट्रोल्ड हीटिंग के कारण क्या होता है? जो आपका डाई है वो डीकंपोज हो सकता है. ठीक है, अंडरस्टूड?
यस सर, समझ नहीं आया, अभी समझाता हूँ। गाजर का हलवा पसंद है? यस सर। जब गाजर का हलवा बनता है तो मम्मी जब बनाती है तो क्या क्या बोलते हैं, फुल फ्लेम ऑन करती है या माइल्ड फ्लेम बनाती है? सब बहुत धीरे धीरे। है ना, धीरे धीरे बनता है, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर हमने फुल फ्लेम में उसको बनाया तो वो जल जाएगा, है ना। सिमिलरली यहाँ जो डाई है, अगर आप इसको स्ट्रॉन्ग हीटिंग में इसको कुक करोगे तो होगा क्या, आपका जो डाई है वो डिकम्पोज हो जाएगा, सड़ जाएगा, खराब हो जाएगा। अंडरस्टूड? इसलिए यस सर। हमें डायरेक्ट हीटिंग नहीं करनी है, हमें करनी है इनडायरेक्ट हीटिंग, ताकि माइल्ड हीटिंग हो। एग्जैक्टली लाइक गाजर का हलवा। सौरन वारिस एंड निधि कुमारी, कैमरा ऑन करो, सब दिखता है बेटा, क्या सोच रहे हो, कैमरा नहीं मालूम पड़ रहा है हमको। सौरन स्विच ऑन कैमरा। सर मैं अभी डिस्कनेक्ट हो गई, ऑफ था। ओके, सो सौरन व्हाई यू आर लेट, यू आर 20 मिनट्स लेट बेटा। Yes, sir. Soren. Yes, sir. Why you are late? Sir, वो कहीं गए हैं तो सर अभी आएंगे। I cannot hear you. Yes, Soren. Please answer my sir, question. Sir, कहीं गए हैं तो सर अभी okay. आएंगे। Okay. Please take your the chemistry class as a priority, because anything which you will leave, I will not going to repeat in that case. I'm not going to affect the entire class just because of you or any other student which is coming late in class. Request you to join this class before starting of this class. Okay, so now let us move to topic. So we were studying about evaporation, and I told you that we are not going to do direct heating, because direct heating can lead to uncontrolled heating, and that can lead to decomposition of dye. So we will be doing indirect heating, so that mild heat is provided. When you start heating this particular container having water, the maximum temperature of this particular system can go up to 100 degrees Celsius, because you know that at 100 degrees Celsius, your water starts boiling and these vapors will come in contact with this container and provide heat to this container, and this particular ink will start getting heated mildly. And after some time, you will see all the water is evaporated and what is left behind is dye. Understood? Can you see water level is also decreased here? If you look at from here. Yes, sir. This much amount of water, sir, is evaporated, or you can say vaporized, and that lead to a evaporation of water present in that, this particular beaker. And at the end, you have is dye only. Am I right? लक्ष्येंद्र कैमरा ऑन कर ले बेटा, सब दिखता है। सर एक मिनट। नाउ इफ इन एग्जाम अ क्वेश्चन कम्स दैट व्हाट इज द डिसएडवांटेज ऑफ इवेपोरेशन, व्हाट यू विल से, व्हाट आर द डिसएडवांटेजेस ऑफ इवेपोरेशन, व्हाट विल बी योर आंसर? टेल मी वेलम। Joshna, you want to try? Yes, sir. Yeah, tell me. Sir, because अगर सर हम heat करेंगे तो सर वो direct heat लेगा और सर वो ज़्यादा उसको burning की ज़रूरत होगी। But we have already worked on an alternative that we are providing this in an indirect manner. Even after doing the indirect heating, what is the disadvantage of doing evaporation? Soren Varis, do you want to try? You are a good student, but you are careless today. I don't know why. Nidhi, beta. बेटा निधि, कैन यू हियर मी? लक्ष्येंद्र यादव बताओ बेटा। यस सर, बस अरे बता। अरे बेटा सिंपल सा क्वेश्चन है, आता है या नहीं आता है? क्रिश फोर बताओ बेटा। सर
क्रिस ट्राई करना चाहोगे? इसका डिसएडवांटेज क्या है सर? हाँ बोलो सर, आता नहीं पर सर लग रहा है मे भी आंसर हो, बताओ बोलूं सर? ज्यादा इवेपोरेशन करने से बाढ़ भी आ सकती है शायद, इसलिए बाढ़ आएगी। देयर इज अ लेस अमाउंट ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट इन द सॉल्यूशन। नो दैट इज नॉट डिसएडवांटेज, दैट डिपेंड्स ना, मतलब nobody will provide you large amount of solute in the solvent because when you are doing experiment you will be given a certain amount of sample only. See, what you are doing is separation, am I right? Yes sir. But if you look at this process of separation, what you will see that you are separating water and salt, but are you able to obtain water also? No, that water is evaporated or you can say lost in the environment. So you are only getting one constituent, that is salt. You are not getting water, which was another constituent. A better separation is that separation in which you get all your constituents. Am I right? Yes, sir. So if you don't, if you're not getting one of the constituents, it is not a good process of separation. But it's a cheaper, relatively very cheaper because it occurs naturally. That's why we use it for separation of salts from the seawater. So I would like to show you how that happens. Let me take an example. Can you see this image? Yes, sir. Yes, sir. Yes, in sir. In this image, you can see that there is a separation of salt being done at the seawater. Basically, what they do, they create a shallow pools. You can see this shallow pools here. And in these shallow pools, water is allowed to evaporate. And when water evaporates, this particular area is left behind with the salts like this. Here, this earlier this condition, okay, here in this, at this location, this was the condition, but after evaporation we obtain salts like this. Can you see the salts left behind after evaporation? Sir, ask your voice. Yes, sir. Yes, sir. So we take this salt to the refineries and they are further refined, and after packing they are sent to your home. Okay. Yes, sir. A very important information to all of you is that we should always use iodized salt. So generally people are basically labor class. If I talk about the labor, so the poor peoples are more interested in buying cheap quality salts which cost around 5 rupees, 10 rupees because they think it is cheaper, but they don't know how much costly it is for them. So it is very important to eat iodized salt. Okay, so in the absence of that iodized salt, a person may suffer from hyperthyroidism or hypothyroidism. Okay, it's a kind of thyroid disease. You must have studied about this. Thyroid bimari suni beta, gale mein gala pura soj jata hai wahan pe logon ka. Have you studied about this? Do you know even this? Do you know about this thyroid disease? Yes, sir. ये एक तरह का हार्मोनल इम्बैलेंस है, इसके कारण बॉडी में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आती हैं। तो मैंने ये थायराइड डिजीज के बारे में एक लेक्चर बनाया हुआ है अपने चैनल पे, तो आप वो देख सकते हो जाकर के मेरे चैनल पे। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपके आसपास कोई है ऐसा जिसको सॉल्ट का आइडिया नहीं है या कोई सस्ता सॉल्ट खा रहा है कोई, तो उसको आप सभी को गाइड करना चाहिए। अपने घर में भी अगर ऐसा हो रहा है उसको भी आपको गाइड करना चाहिए, फैमिली को, कि वी शुड ऑलवेज ईट आयोडाइज्ड स्टैंडर्ड सॉल्ट, ब्रांडेड सॉल्ट। हो सकता है वो 20 रुपए का पड़े, 22 रुपए का पड़े, पर वो आपके लाइफ को बहुत प्रोटेक्ट करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
I hope this particular process is clear to all of you. Yes, sir. Okay. Okay, so next process is crystallization. Sir? Yeah? Sir, एक बार ऊपर का डायग्राम दिखा दीजिए. Okay, sir. देखिए अगर मैं एवोपोरेशन की बात करूं तो वहां पे आप कर क्या रहे हैं, आप एक मिक्सचर को हीट कर रहे हैं और उसके वाटर को एवोपोरेट कर रहे हैं. जो लेफ्ट बिहाइंड है वो क्या है, कोई सॉल्यूबल डिसॉल्व्ड सब्सटेंस था जो उसके अंदर प्रेजेंट था. एम आई राइट? यस सर. यस सर. क्या आपको पता है जो सी वाटर से हमें सॉल्ट मिलता है ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ उसे फाइनेंशियल होता है, ठीक है, उसको और फिल्टर करते हैं, उसके अंदर मैग्नीशियम क्लोराइड भी होता है, कैल्शियम क्लोराइड भी होता है, बहुत तरह के सॉल्ट्स होते हैं, उन सभी को सेपरेट किया जाता है, तब जाके NaCl मिलता है, फिर NaCl को आयोडाइज करा करके हम फैक्ट्रीज में पैकिंग करके आपके घरों तक भेजते हैं, हम मतलब जो कंपनी वाले हैं. नाउ क्रिस्टलाइजेशन में देख समझिएगा कि जो आपने कंटेनर लिया था उसमें उस रेसिड्यू लेफ्ट बिहाइंड था यहाँ पे एवोपरेशन करने के बाद जो आपको यहाँ मिला था, ये हो सकता है कि एक ही कंपोनेंट हो उसके अंदर, और ऐसा भी हो सकता है कि एक से ज्यादा हो. एक से ज्यादा अगर है तो जो अनवांटेड है वो क्या हो जाएगी, इंप्योरिटी हो जाएगी. Am I right? Yes, sir. तो कैन यू सी, भले ही आपने सेपरेशन तो किया, समझिएगा ये दूसरा डिसएडवांटेज बता रहा हूं मैं आपको, पर ये मैं अब इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये क्रिस्टलाइजेशन से जुड़ा हुआ है. तो अगला जो एग्जाम्पल मैंने बताया है कि इम्प्योरिटी भी इसमें हो सकती है, अगर आपको ये इम्प्योरिटी हटानी है तो इवोपरेशन से नहीं हटेगी, क्योंकि इवोपरेशन का काम सिंपल सा है कि जो भी उसका लिक्विड प्रेजेंट है उसको लिक्विड कंटेंट को उड़ा दो, जो भी सॉल्युबल डिसॉल्व था सॉलिड डिसॉल्व था उसे वो रह जाएगा, वो रहने दो. Am I right? Yes, sir. Yes, sir. So, crystallization एक technique है तरह की, इसमें हम impurities को भी separate कर सकते हैं. इसके अंदर मान लो एक हमारा salt है, एक impurity है, तो हम उसको भी separate कर सकते हैं, इन दोनों को भी separate कर सकते हैं बहुत easily. How to do that? Let's have a look. तो सबसे पहले तो मैं स्टैंडर्ड पॉइंट्स जो हैं वो लिख देता हूं आप लोगों के लिए ताकि आप लोग उसको नोट कर सकें. सभी को क्लियर है, पॉइंट्स आ रही है, विजिबल है सभी को ना? यस सर, विजिबल है. यस सर.
Okay, let me bring diagram for you. ओके सो क्रिस्टलाइजेशन एक तरह का प्रोसेस है जहां पे एक हॉट कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन को हम कूल करते हैं, ठीक है, और एक ऐसा सॉल्यूशन जो सैचुरेटेड होता है. ध्यान सुनिएगा मैंने क्या बोला है, एक हॉट कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन को, सैचुरेटेड सॉल्यूशन को हम कूल करते हैं, या फिर सैचुरेटेड नहीं बोलना गलत होएगा, एक हॉट और कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन को हम कूल करते हैं. जब हम कूल करते हैं तो आपको तो पता ही है टेम्परेचर जब डिक्रीज होता है तो सॉलिड की सॉल्युबिलिटी क्या होती है, डिक्रीज होती है. Am I right? Yes, sir. मुझे लगता है कि आप लोगों को किसी और से समझाना पड़ेगा. छोड़ दो अभी ये पॉइंट्स मत पढ़ो, पहले आप पूरा प्रोसेस समझते हैं फिर इन पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं. वैलम क्रिस्टलाइजेशन में होता क्या पहले वो समझते हैं. पहले क्या किया मैंने, पहले मैंने क्या किया, अगेन वही ट्राइपॉड स्टैंड ले लिया, वही बर्नर, वही वायर गॉज, एक कंटेनर लिया है, उसे पानी भरा है, इन डायरेक्ट हीटिंग कर रहा हूँ. लेकिन अब मैंने क्या किया है, इसके मेरे पास, मेरे को, आप जब लैब में काम करोगे ना तो आपको छोटा सा पैकेट देंगे टीचर, उसके अंदर सैंपल होता भरा हुआ, सैंपल का पैकेट होता है ये, ठीक है. इस सैंपल में क्या क्या होगा, सॉल्ट होगा जो आप पढ़ना चाहते हो, यहाँ पे कॉपर सल्फेट है, प्लस इम्प्योरिटी होगी. तो यहाँ पे दो चीजें हैं, एक है सॉल्ट, एक है इम्प्योरिटी. तो आपको इम्प्योरिटी सेपरेट करनी है किससे, कॉपर सल्फेट सॉल्ट से. एम राइट? यस सर. यस सर. तो आप क्या करेंगे, आप एक छोटा सा कंटेनर लेंगे, उसके अंदर अपने सैंपल को आप डाल देंगे. सपोज आपका सैंपल ये है, अब आप ऊपर से क्या ऐड करेंगे, आप ऊपर से ऐड करेंगे मिनिमम अमाउंट ऑफ वाटर. और मिनिमम अमाउंट ऑफ वाटर में आप कोशिश करेंगे कि जो आपका ये सैंपल है वो डिसॉल्व हो, ठीक है. थोड़ा सा पानी डाला और ग्लास रॉड से स्टर किया, फिर थोड़ा सा पानी डाला, फिर ग्लास रॉड से स्टर किया, स्टर मतलब डिसॉल्व करने की कोशिश करी, फिर थोड़ा सा पानी डाला, फिर ग्लास रॉड से स्टर किया, फिर थोड़ा सा पानी डाला, फिर ग्लास रॉड से स्टर किया. एंड यू कीप ऑन डूइंग दिस पर्टिकुलर स्टेप अंटिल यू विल फील कि हाँ अब ये डिसॉल्व हुआ, हो गया है, ठीक है. जब ये डिसॉल्व होना स्टार्ट होगा ना बेटा, आपको एक चीज मिलेगी, क्या होगा, जो सैंपल है ना, इस सैंपल में कुछ चीजें आपको अनडिसॉल्व मिलेंगी, ठीक है. अब इसके अंदर एक होगा जो डिसॉल्व हो जाएगा, एक होगा अनडिसॉल्व. Am I right? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. अब आपका जो डिसॉल्व हुआ है, ऐसा भी हो सकता है, कॉपर सल्फेट डिसॉल्व होता है वाटर में, तो पता ही है आपको कॉपर सल्फेट वाटर डिसॉल्व हो जाता है. ऐसा भी हो सकता है कि इम्प्योरिटी भी डिसॉल्व हो जाए, और कुछ इम्प्योरिटी ऐसी प्रेजेंट हो जो डिसॉल्व ना हो, है ना. इम्प्योरिटी भी दो तरह की हो सकती है, एक जो डिसॉल्व हो जाए, एक जो डिसॉल्व ना हो. तो जो आपने सैंपल लिया उसमें जो अनडिसॉल्व इम्प्योरिटी थी, क्या उसको हम फिल्टर कर सकते हैं, क्या फिल्ट्रेशन मेथड से इसको हम रिमूव कर सकते हैं? यस सर. यस सर. अब ये फिल्ट्रेशन करके, ध्यान सुनिएगा, फिल्ट्रेशन करके ये अनडिसॉल्व इम्प्योरिटी रिमूव कर दी. अब जो सैंपल से डिसॉल्व हुआ है वो ये है बस, इम्प्योरिटी, सॉल्युबल इम्प्योरिटी और कॉपर सल्फेट. तो अब मेरे जो यहाँ सैंपल चढ़ाया है, ये वाला सैंपल, इसमें क्या क्या है, एक सॉल्युबल इम्प्योरिटी है प्लस कॉपर सल्फेट है, ठीक है. अब मैंने क्या किया, मैंने जो वाटर ऐड किया था ना, मैंने बोला था मिनिमम अमाउंट ऑफ वाटर ऐड करो. क्यों बोला था ऐसा, ताकि मैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन बना सकूं, ठीक है. पर आपको इसमें लगता है मैं बना पाऊंगा, मैं तो इंसान हूं,
मैं तो गलतियां करूंगा करूंगा, मैं तो ज्यादा पानी डालूंगा ही डालूंगा, ये कंफर्म है, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है सैचुरेटेड सॉल्यूशन तो नहीं बना होगा, तो उसे हमें अब बनाना है। अब मैं क्या करूंगा, इसको हीट करना स्टार्ट करूंगा, ठीक है। जब इसको हीट करना स्टार्ट करोगे ना, तो बीच बीच में आप क्या करोगे, ग्लास रॉड डाल करके सॉल्यूशन से बाहर निकाल करके उस पर एयर ब्लो करोगे। जब एयर ब्लो करोगे, अगर आपको उस एयर ब्लो करने पे यहाँ पे क्रिस्टल्स फॉर्मेशन दिख जाए, कुछ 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 सब्सटेंस वहां पे सॉलिडिफाई होने लगे अगर एयर ब्लो करने पे, इसका मतलब है कि आपने सैचुरेटेड सॉल्यूशन तैयार कर लिया है। अब यू नीड टू स्टॉप हीटिंग, अब आप हीट मत करो, हीटिंग बंद कर दो और कंटेनर को कैसे छोड़ दो, इस अवस्था में छोड़ दो। आप देखोगे जैसे जैसे टेम्परेचर कम होगा, सॉल्यूशन में जो सॉल्ट प्रेजेंट था वो अपने आप प्रेसिपिटेट आउट हो जाएगा। कैन यू सी कॉपर सल्फेट अपने आप बाहर आ गया सॉल्यूशन से? यस सर, कॉपर सल्फेट क्रिस्टल्स अपने आप बाहर आ गए और इम्प्योरिटी अभी भी वाटर में डिजोल्व है, पर कॉपर सल्फेट बाहर आ गया, इसको हम फिल्टर कर सकते हैं इजली? यस सर। इसी को बोलते हैं द प्रोसेस ऑफ क्रिस्टलाइजेशन, उसको आप हाँ बोलो सर। ये जो डिसॉल्वड इम्प्योरिटी थी सर, वो एक बार दोबारा समझा दीजिए। बेटा इम्प्योरिटी दो तरह की होती है, एक जो पानी में डिसॉल्व हो जाए या सॉल्वेंट में आपके डिसॉल्व हो जाए, दूसरा ना हो। जो नहीं होगी उसको आप फिल्टर कर लोगे, और जो नहीं होगी, जो सॉल्यूबल हो जाएगी, जो फिल्टर नहीं हो पाएगी, वो आपके सैंपल के साथ सॉल्यूशन में होगा, इस बीकर में होगा। लेकिन जब आप क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस में इसको हीट करोगे, सैचुरेटेड सॉल्यूशन कन्वर्ट करोगे इसको, ठीक है, तो आफ्टर सम टाइम जब टेम्परेचर आप इस पर्टिकुलर कंडीशन पाने के बाद जब सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन जाएगा, जब टेम्परेचर कम करोगे, तो आपको कॉपर सल्फेट की क्रिस्टल्स बनना स्टार्ट होना दिखाई देगा, ठीक है। और आप इसको फिर फिल्टर कर लीजिए, कॉपर सल्फेट क्रिस्टल्स आपको बाहर मिल जाएंगे ब्लू कलर में, और अंत में जो बीकर मिलेगा, बीकर में क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ पानी होगा और उसके अंदर इम्प्योरिटी होगी। यस सर, ठीक है। तो एक बार ये पॉइंट्स हम दोबारा एक बार डिस्कस कर लेते हैं जो मैंने आपको बोला, अभी समझाया है। देखिए क्रिस्टलाइजिंग प्रोसेस है जहाँ पे हम एक हॉट कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन को कूल करते हैं, ठीक है, टू ऑब्टेन क्रिस्टल, इसी को बोलते हैं क्रिस्टलाइजेशन। इसके पॉइंट जो है ये है, सबसे पहले इम्प्योर सॉल्ट सब्सटेंस को डिसॉल्व करते हैं मिनिमम अमाउंट ऑफ वाटर में टू फॉर्म सॉल्यूशन, सॉल्यूशन को फिल्टर करते हैं ताकि इनसॉल्युबल इम्प्योरिटी रिमूव हो जाए। तब क्लियर सॉल्यूशन को हम हीट करते हैं जेंटली वाटर बाथ पे, ताकि एक कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन मिल जाए या फिर सैचुरेटेड सॉल्यूशन मिल जाए, ठीक है। ये कैसे कर सकते हैं हम, एक ग्लास रॉड लीजिए, उसको हॉट सॉल्यूशन डालिए समय समय पे और चेक कीजिए, जैसे ही सैचुरेटेड बनेगा उसके ऊपर क्रिस्टल्स बनना स्टार्ट हो जाएंगे। ऐसा होते ही स्टॉप हीटिंग, सैचुरेटेड सॉल्यूशन को कूल होने दीजिए, और जैसे जैसे वो कूल होगा क्रिस्टल्स बनना स्टार्ट हो जाएंगे। उस इम्प्योरिटी जो उसमें थी वो अभी भी डिसॉल्व है सॉल्यूशन में, उसको आप फिल्टर कर लीजिए और आपका क्रिस्टलाइजेशन हो गया। आया सर हमें? यस सर, ठीक है। यस सर, इस पॉइंट को नोट करो सारों, सारे के सारे बच्चे इस पॉइंट को नोट करो सारे, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आप नोट करोगे तो आपके हैंड्स काफी इसमें सेट हो जाएंगे। प्लीज नोट दिस, आई विल गिव यू 4 मिनट्स।
सौरन वारिस कैमरा ऑफ बेटा आपका, सौरन कैमरा ऑन करो। क्या बात है बेटा, आर यू कंफर्टेबल? सौरन, सौरन कैन यू हियर मी? यस सर। आर यू कंफर्टेबल? आर यू ओके? यस सर। कोई दिक्कत नहीं बेटा? आप थोड़े से फ्रस्ट्रेट लग रहे हो मेरे को। नो सर। टेंशन नहीं लेना है, आराम से पढ़ना है, कोई दिक्कत हो तो बताओ। सर वाटर बाथ क्या होता है? वाटर बाथ इज अ काइंड ऑफ कंटेनर हैविंग वाटर एंड दैट्स इट। Okay, that's great. Others, what is the status? Sabas kar rahe hain.
डन सर। So done. Okay, that's great. So can you have a look here? Let's have a look at this image. Can you see this is the actual setup of your crystallization? Can you see the China dish having the solution of copper sulfate impurity and water? This is the water bath. This is how it looked like. Okay, this is your wire gauze. This is your tripod stand, and this is the burner. And this is the actual condition you obtain. Can you see the crystals formation? Yes, sir. Yes, sir. If I ask you which method is a better way of learning, that offline one or just online one? Sir, both. Sir, zyada online. Yes, this one is more creative. Don't you feel that? I can give you anything with a instant of clicks. And in that thing, it requires a lot of time to write anything. I cannot give you such live images. Okay, so a three marker questions can come. Three marker question can be come here from here. Okay. How crystallization is a better technique than evaporation to dryness. So this is the reason that some solids like sugar decompose to get charred on heating due to dryness during evaporation. Yeah, that's true. Substance like sugar or dye get decomposed when you carry out evaporation. So it is better to go for crystallization. And soluble impurities cannot be removed in evaporation, but it can be removed in crystallization. That is why it is again better. Am I right? Yes, sir. You can again note these points. That is very important. Done. Everyone done? 7 minutes. Soren, are you writing? Certain. Soren, what is you writing? I cannot hear you, Soren. Unmute your mic. Sir, likh liya. Good. Sudden. Okay, so we are switching to new technique. This is chromatography. Now,
दिस व्हाट इज दिस क्रोमैटोग्राफी नाउ यू टू अंडरस्टैंड दिस क्रोमैटोग्राफी इज अ टेक्निक ऑफ सेपरेटिंग टू अ मोर डिसॉल्व्ड सॉलिड प्रेजेंट इन अ सॉल्यूशन इन अ वेरी स्मॉल क्वांटिटी Now this word chromatography is made up of two terms, chroma which means color, graphy means separation. Understood? Yes, sir. Okay. Let me bring an image for you so that I can explain this thing to you in a better way. Sir? Yes. Sir, आप सर लास्ट वाला एक बार और दिखा सकते हो थोड़ा सा रह गया मैं नीचे सर। Yes, oh okay, I have. Take a screenshot. First, note it down later. Sudden. Okay, so I told you chromatography is a separation of different components of a dye. Okay, now how to do that? Basically, in your course, we have paper chromatography. Chroma means color, graphy means separation. Okay, I take a paper. This is called chromatography paper. And on this chromatography paper, I draw a line with the help of pencil at a distance of 3 cm. And suppose this is our sample. Okay, this sample contains black dye. This sample contains black dye, and you know that black dye is made by mixing different dye. ठीक है फॉर एग्जाम्पल इट इज मे बी इट कंटेन पिंक ब्लू और ग्रीन कलर ओके नाउ आई हैव अ स्मॉल कैपिलरी इट इज अ स्मॉल ग्लास ट्यूब ओके नाउ व्हेन यू डिप दैट कैपिलरी इन दिस पर्टिकुलर मिक्सचर ऑफ डाई व्हाट हैपेंस दिस इज योर ब्लैक डाई प्रेजेंटेड इन दिस व्हेन यू dip your capillary in this dye this particular capillary is going to suck the liquid inside that capillary okay now your capillary contain this capillary contain the liquid present here now bring that capillary here and start doing spotting what is spotting basically what are you doing you're putting your capillary like this suppose you have a pen what you are going to do with the pen you are going to make dots on your paper like this is called spotting okay so this is how they are doing spotting here okay they have done this in this way this was in black in color so that's why it is black I can rub this okay now I take a glass jar this is your glass jar And add water in it. I take this chromatography paper in this with the help of this glass rod. I use a tape to hold this and keep it for at least 1 hour, 1 hour or 45 minutes, and wait for 1 hour 45 minutes. And you will observe after 1 hour 45 minutes what will happen in between. This water will start moving upward direction in this paper. Due to capillary action, this water will start moving in upward direction, and you know that this particular dye contain different dyes, and you know that every different dye has different solubility in water. Understood? Every substance has unique solubility.
So suppose there is a three kind of dye, A, B, C. Now suppose A have high solubility in water. If A have high solubility in water, it will dissolve in water very fast, and it will start moving with water within a set of time. The moment it comes in contact with A, B have moderate solubility. So it will dissolve after some time, and it will also move, but after some time. C have low solubility, so it will show only very, very slow movement and very low movement. So can you see, on the basis of solubility, different dye show different movement. So before this water reaches here, we remove this particular thing, dry this paper, we dry this paper, and we mark our different components. Can you see these components, these different components of dyes are separated? Yes, sir. सभी को समझ में आया क्रोमेटोग्राफी क्या होती है बेटा? क्रोमेटोग्राफी एक टेक्निक है जहां से किसी भी डाइज के डिफरेंट कंपोनेंट्स को हम सेपरेट कर सकते हैं. किस आधार पे किया हमने सेपरेशन? अगर वो आपसे पूछ ले यहाँ पे प्रिंसिपल क्या है, तो आप प्रिंसिपल बताओगे डिफरेंस ऑफ सॉल्युबिलिटी ऑफ डिफरेंट सब्सटेंस इन द सेम सॉल्वेंट. डिफरेंस ऑफ सॉल्युबिलिटी ऑफ डिफरेंट सब्सटेंस इन सेम सॉल्वेंट. पानी में, ध्यान समझिएगा, पानी में जो ए और बी और सी है, इन तीनों की सॉल्युबिलिटी अलग अलग है. उसी कारण से ए पहले रिजॉल्व होगा तो वो दूर तक जाएगा, बी बाद में रिजॉल्व होगा तो वो थोड़ा दूर जाएगा, सी बहुत कम रिजॉल्व होगा तो वो बहुत ही कम दूर जाएगा. एम आई राइट? यस सर. ओके, प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट. फटाफट डिसॉल्व हो जाएगा और पानी के साथ ही चल पड़ेगा. देखो पानी जहां तक गया है, ए भी उतना ही दूर गया है. बी मान लो एक मिनट बाद डिसॉल्व हुआ तो बी बाद चलना स्टार्ट हुआ पानी के, सी बहुत कम डिसॉल्व हुआ तो सी चला ही नहीं. ओके सर, है ना? स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं आपको इसके पॉइंट्स लिख के दे रहा हूं. सर डन.
कैन यू सी, आई होप आप सभी को बच्चों ये पॉइंट्स विजिबल हैं। यस सर, यस सर, सर नोट कर सकते हो, नोट करोगे, स्क्रीनशॉट लोगे, बताओ सर। स्क्रीनशॉट से बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा। हां स्क्रीनशॉट के बाद उसको देखेंगे। सर डन। चलिए अब मैं आपको एक्चुअल वो क्रोमैटोग्राफी कैसी होती है वो उसकी इमेज दिखाता हूं मैं, कि किस तरह से वो ब्लैक कलर का जो सेपरेशन है वो कैसा होता है। Have a look at this. Is it visible to all of you? Can you see that initially yes, इसने black spotting कर दी, इसको पानी में डाल दिया और एक ग्लास रॉड से इसको टांग कर रख दिया, एक घंटे तक छोड़ा, देखो पानी इस पे चढ़ा ऊपर, तो इसके अंदर जो डाइस प्रेजेंट थे वो भी सेपरेट होना स्टार्ट हो गए। देख सकते हो डिफरेंट डिफरेंट सेपरेशन यहाँ पे सॉलिडिटी के आधार पे हुए हैं सेपरेशन। ठीक है, इस पर्टिकुलर पेपर को हम बोलते हैं स्टेशनरी फेज। क्या बोलते हैं? स्टेशनरी पेज। वाटर जो मूव कर रहा है उसको हम क्या बोलते हैं? मोबाइल फेज। क्या बोलते हैं? फिल्टर पेपर। क्या है इसमें बेटा? फिल्टर पेपर यूज नहीं करते इसमें, क्रोमैटोग्राफी पेपर यूज करते हैं, ये स्पेशल टाइप ऑफ पेपर होता है। ठीक है, यस सर, स्क्रीनशॉट ले लिया जाए इसका भी। चलिए बहुत अच्छी बात Sudden. है, बहुत अच्छी बात है, आपने किया है इसको, आगे बढ़ते हैं। अब एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि व्हाट इज द एप्लीकेशन ऑफ क्रोमैटोग्राफी, तो क्या बताओगे? मैं तीन एप्लीकेशन लिख के दे रहा हूँ, इसको याद कर लेना अच्छे से, एग्जाम में आता है। ओके, द फर्स्ट पॉइंट इज क्रोमैटोग्राफी हम यूज करते हैं कलर सब्सटेंसेस को सेपरेट करने के लिए, ये तो अभी भी हमने देखा ही। क्रोमैटोग्राफी हम फॉरेंसिक साइंस में भी यूज करते हैं किसी तरह के जहर को पता करने के लिए, कि उसके ब्लैडर में हो, स्टमक में हो। अभी सुशांत सिंह का केस आप सभी सुना ही होगा, तो वहां पे आपने सुना होगा कि एम्स ने अभी अभी बताया है कि उसके बॉडी में जहर नहीं था। सुना न्यूज अभी आप सभी ने? यस सर। तो उसमें क्रोमैटोग्राफी का ही यूज किया गया होगा, तो क्रोमैटोग्राफी की मदद से उसके जो सैंपल जो भी कलेक्ट किया गया, विस्ता सैंपल जो था उसमें क्रोमैटोग्राफी टेक्निक से ही मालूम किया गया होगा कि उसके अंदर कोई जहर था या नहीं था। ठीक है, और जो कुछ केमिकल रिएक्शंस में भी, कुछ केमिकल रिएक्शंस के प्रोडक्ट को भी सेपरेट करने के लिए हम क्रोमैटोग्राफी यूज करते हैं। क्रोमैटोग्राफी बहुत तरह की होती है, आप हायर क्लासेस में उसके बारे में पढ़ोगे डिटेल में, इसको भी नोट कर लिया जाए। ट्रेड सभी नोट कर लिया क्या ये? सर अभी कर रहे हैं, मिनट करो करो सर, हो क्रिस तो लोकेशन चेंज कर रहा है क्या बार बार? नो सर। अच्छा सडन, ये जितने बजे छत पे बैठे पढ़ रहे ना बेटा, देखो एक चीज कहूंगा कि आप लोग एक तरह का तपस्या कर रहे हो,
एंड रिमेम्बर लाइफ में कभी भी आप किसी भी चीज के लिए जब मेहनत करते हो ना, जब थोड़ा बहुत आप पेन लेते हो, ट्रस्ट मी उसका बेनिफिट मिलता है. आज नहीं मिलेगा, कल मिलेगा, कल नहीं मिलेगा, 10 साल बाद मिलेगा, बट यू विल बी बेनिफिटेड बाय सच काइंड ऑफ एफर्ट्स. सो एफर्ट्स ऑलवेज पे. ठीक है, तो दो बहुत अच्छा स्टेटमेंट सुना था मैंने, डिफरेंस बिटवीन पेशेंस एंड वेटिंग. वेटिंग हम जब करते हैं, जब हमारे पास जब हमने कोई एफर्ट नहीं डाला होता एंड वी आर जस्ट वेटिंग विदाउट पुटिंग एनी एफर्ट एंड जस्ट वी जस्ट डोंट हैव एनी आइडिया अबाउट एनीथिंग. एंड पेशेंस इज बेसिकली डिफाइनिंग लाइक वर्किंग कंसिस्टेंटली इवन इफ यू आर फेसिंग लॉट्स ऑफ ऑड्स इन योर लाइफ, बट यू आर वर्किंग कंसिस्टेंटली एंड यू आर जस्ट थिंकिंग अबाउट योर गोल, इग्नोरिंग ऑल द हर्डल्स ऑफ योर लाइफ. That is called patience. Understood? So I hope ये waiting और patience का difference आपको आया होगा. ये जो जितने बच्चे effort दे रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, ये patience है आपका. और जो बस बैठे हुए हैं, भगवान जल्दी से क्लास खत्म हो, थक गए यार फालतू में इतना पढ़ पढ़ के, वो waiting हो रही है बेटा. ठीक है, तो बहुत जरूरी थे बताना, क्योंकि आई बिलीव दैट ये जो अभी जो आप लोग ये आपका लर्निंग फेज है लाइफ का, इस वक्त जो ये जो भी आपके माइंड तक पहुंचाया जाएगा, ये आपको लाइफ टाइम के लिए ग्रूम करने वाला है. अंडरस्टूड? तो थिंक इन दिस मैनर सर. हर चीज को, जैसे कभी ऐसा हो रहा है कि आपके साथ कुछ बुरा हो रहा है, आप मेहनत कर रहे हो पर तब भी आप फेल हो रहे हो, एग्जाम के ही क्लियर नहीं हो रहा है वो. ठीक है, मैंने ऐसे ऐसे बच्चे भी देखे हैं जो 3-3 साल से ही नीट की तैयारी कर रहे हैं बैठ के, उनका एग्जाम ही क्लियर नहीं हो रहा है, और हो भी रहा है तो अच्छा कॉलेज नहीं मिल रहा है, तब पर तब भी वो एफर्ट दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं. दैट इज कॉल्ड पेशेंस. कि नहीं, एक दिन तो होगा, वन डे इट विल बी क्लियर, आई विल गेट एम्स, आई विल गेट RML, आई विल गेट अम्बेडकर. ये पेशेंस है. और एक बच्चा है जो सोच रहा है कि यार पेपर इजी आएगा ना, उस साल मेरा हो जाएगा क्लियर पेपर ये वाला, वो हो गया वेटिंग. कि खुद से कोई एफर्ट नहीं दे रहा है वो, भगवान भरोसे छोड़ दिया उसने कि पेपर इजी, जिस बार इजी आएगा या जिस बार गलती से मेरा कट ऑफ ऊपर चला जाएगा या नीचे आ जाएगा कट ऑफ, मेरा सिलेक्शन हो जाएगा. वो वेटिंग चल रही है उसकी, कभी हो गया तो हो गया. ठीक है, तो ये डिफरेंस है, ये समझना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है. इस तरह सोचोगे लाइफ में आगे जाओगे. तभी शायद मेरा नाम याद रह जाए, यहाँ किसी टीचर ने इसी सिखाई थी. चलिए, अब हम समझने वाले हैं नया टेक्निक. दिस इज कॉल्ड सिंपल डिस्टिलेशन. डिस्टिलेशन क्या है? डिस्टिलेशन बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, जहां पे एक लिक्विड को आप हीट करते हो और कन्वर्ट कर देते हो गैस में हीट करके, और फिर उस लिक्विड को वापस से कूल करते हो और कन्वर्ट कर देते हो किसमें, वापस से लिक्विड में. ठीक है, ये है डिस्टिलेशन. किस सबको क्लियर है बेटा ये? यस सर. सो डिस्टिलेशन द प्रोसेस ऑफ हीटिंग अ लिक्विड टू फॉर्म वेपर and then cooling the vapor to form your liquid back. Okay, let's have a diagram, let's have a look at a diagram. Now how this is occurring, let us have a look at that. Now, first of all, let me introduce to the setup. This is the setup of distillation. This is thermometer, and this is flask. This particular flask is called distillation flask. This is again a wire gauze tripod stand. This is burner, and here I have a mixture of salt and water mixture. You can collectively call it as salt solution. Now, this is the rubber cork.
Okay, this is basically sealing the system. Now you can see this apparatus here. This is called water condenser. It is also called Liebig condenser. Liebig एक scientist थे जिनके ऊपर ये रखा गया है नाम इसका. ठीक है. This particular inlet is connected to tap water and this is going into the sink. ठीक है, wash basin type होता है जो laboratory में, वहां पे से डाला हुआ पाइप को. ये बेटा एक बीकर है. ये जो लिक्विड कलेक्ट हो रहा है इसको हम क्या बोलते हैं? डिस्टिलेट. क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? डिस्टिलेट. यस, आप समझना है. सिंपल डिस्टिलेशन हम वहां करते हैं जहां पे जो मिक्सचर्स आपके अवेलेबल हैं, जो आपके मिक्सचर्स अवेलेबल हैं उनका बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंस बड़ा है 25 डिग्री सेल्सियस और 25 केल्विन से. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है. ऐसे कंस्टिट्यूएंट्स जिनको आप सेपरेट कर रहे हो, अगर उनका बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंस 25 केल्विन या 25 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा है तो ही आप उन्हें सेपरेट कर सकते हो सिंपल डिस्टिलेशन से. क्या ये क्लियर है सभी को? यस सर. नाउ सर मैंने क्या किया, सर हमें कैसे पता चलेगा सर उनका केल्विन इतना है और उनका सर बॉइलिंग पॉइंट इतना है? बेटा सेम होता है, 1 डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस 1 डिग्री सेल्सियस जो डिफरेंस होता है उतना ही 1 केल्विन में डिफरेंस होता है. देख लो 25 केल्विन से 26 केल्विन. ठीक है, अगर आओगे 25 केल्विन को कन्वर्ट करो किसमें, डिग्री सेल्सियस में कितना आएगा? 298 डिग्री सेल्सियस, 273, 25, 298, 25 डिग्री सेल्सियस से 26 डिग्री सेल्सियस ये कितना होगा? 298 केल्विन से 299 केल्विन. डिफरेंस तो 1 केल्विन का ही आया, डिफरेंस तो 1 डिग्री सेल्सियस का ही आया. तो मैं डिफरेंस की बात कर रहा हूँ, एक्चुअल डेटा को नहीं बोला मैंने. ओके सर. ठीक है. नाउ मैंने सैंपल को लिया और हीट करना स्टार्ट किया. जब हीट करना स्टार्ट करोगे तो ऑब्वियसली बात है वाटर के वेपर्स बनेंगे, है ना? पानी के वेपर यहाँ पाएंगे. अब वेपर को जगह चाहिए, वेपर को जगह यहाँ से मिल रहा है, जगह उसको यहाँ से मिल जाएगा, यहाँ पे आएगा वेपर. अब आप देख सकते हैं यहाँ से पानी आ रहा है, पानी चल रहा है बाहर की ओर. ये पाइप अलग है, अंदर वाली पाइप अलग है, बाहर वाली पाइप अलग है. तो बाहर वाली जो पाइप में ठंडा पानी है इस पूरे कंटेनर को ठंडा रखता है, अंदर वाले पाइप को ठंडा रख रहा है. और जैसे ही गर्म गर्म भाप ये इस कोल्ड वाटर के कॉन्टेक्ट में आएगा इट विल कंडेंस बैक टू लिक्विड और यहाँ पे वापस से कलेक्ट हो जाएगा. Am I right? Yes, sir. Yes, sir. Keep on doing this thing. इस प्रोसेस को करते रहिए. कब तक करते रहेंगे? जब तक कि इसका सारा वाटर सेपरेट ना हो जाए, इवेपोरेट होकर के यहाँ पे कलेक्ट ना हो जाए. जैसे ही सारा वाटर यहाँ कलेक्ट हो जाएगा आप देखोगे यहां से अब यहाँ पे जो ड्रॉप्स आ रहे थे ये ड्रॉप आना बंद हो जाएगा. तो अब जो सिस्टम है इसको बंद कर दीजिए. लास्ट में आपको यहाँ पे क्या मिलेगा? सॉल्ट मिलेगा. सारा वाटर आपने यहाँ सेपरेट कर लिया है. क्या सबको मेथड क्लियर है? यस सर. ये वाटर आउट टू सिंक लिखा है सर, ये समझाना. क्या क्या क्या? वाटर आउट टू सिंक लिखा है. आउटर सिंक बेटा, वो सिंक वॉश बेसिन में जो बेटा देखो एक है वाटर इन, वो क्या है? ठंडे पानी का इनलेट है. वाटर आउट है, वो गर्म पानी बाहर निकल रहा है, उसको मैं उसमें डाल रहा हूँ, ड्रेनेज में डाल रहा हूँ. ठीक है. कौन पूछ रहा है सवाल? समझ में आया बेटा? यस सर. ठीक है. इसके लिए पॉइंट्स जो है मैं दे देता हूँ आपको ताकि आपको अच्छा आपको समझ में आ जाए. अगर मैं दुबई की बात करूं तो वहां पे पीने का पानी नहीं है अंडरग्राउंड. ठीक है, तो वहां पे क्या करते हैं, समुद्र के पानी को ही फिल्टर करके दिया जाता है लोगों को. और
आपको जान के हैरानी होगी कि जो दुबई में वाटर का कंजप्शन है वो भारत से भी ज्यादा है। पता आपकी बात, पर पर्सन जो दुबई पानी यूज करता है दैट इज मोर देन इंडिया। बेटा क्या आप सभी को विजिबल है? यस सर। यस सर। ओके, मैं आपको रियल लाइफ इसका सेटअप दिखाता हूँ। एक स्टूडेंट है, आपकी क्लास का ही है, ये बच्चा कर रहा है। इस बच्चे का नाम है लक्षेंद्र, एंड यू कैन सी लक्षेंद्र डूइंग दिस एक्सपेरिमेंट वेरी प्रोफेशनली। देख सकते हैं वही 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 फ्लास्क है, यहाँ पे गरीब लैब था तो यहाँ पे इसके पास कॉलेज वालों को स्कूल वालों के पास स्टैंड नहीं था, पर स्टैंड भी होना चाहिए, वायर गॉज भी होना चाहिए, तब ये बर्नर है, बर्न करेगा, वाटर ऊपर आएगा, यहाँ निकल जाएगा, थर्मामीटर से टेम्परेचर ऑब्जर्व कर सकता है ये। ये देख सकते हैं लाइव कंडेंसर, यहाँ से ठंडा पानी आ रहा है और यहाँ से गर्म पानी जा रहा है, और यहाँ पे अलग सबीकर है, वहां पे सारा लिक्विड यहाँ पे कलेक्ट कर रहा है। कैन यू सी दिस? यस सर। यस सर। अच्छा क्वेश्चन आ जाएगा एग्जाम में अगर कि ये जो सिंपल डिस्टिलेशन है ये बेटर है इवेपोरेशन से, एक्सप्लेन कैसे? क्योंकि सर इसमें ना पानी और सर जो सॉल्यूट और सॉल्वेंट सर दोनों मिल रहे हैं। वेरी नाइस। देख अगर आप सभी को ध्यान हो इवेपोरेशन में आपका जो वाटर है वो लॉस्ट आउट हो गया था, है ना, बट इन द केस ऑफ योर डिस्टिलेशन सिंपल डिस्टिलेशन यू कैन आल्सो कलेक्ट योर वाटर इन अ सेपरेट डिस्टिल सेपरेट बीकर दैट इज इन द फॉर्म ऑफ डिस्टिलेट। चलिए मैं आप सभी को दुबई का वाटर ट्रीटमेंट दिखाता हूं। तो किस तरह से दुबई वाटर को डिस्टिलेशन करा करके अपने शहर के लोगों को पानी पिलाता है, एंड दिस इज रियली फैंटास्टिक। इंडिया में तो सोच भी मत लेना कि ऐसा कुछ कभी होने वाला है हमारे देश में, करप्शन लेवल इज टू हाई यार। However, we also don't need distillation, but thing is ki we are not capable of providing safe water, safe drinking water, potable water to our consumers. Our here means government. And nobody is even interested on this because this is never an issue for Indians. For Indians, they believe in some other issues that is more important for them. So let this image load. It's taking a little bit of time. Yes, so you can see here how these distillation flasks are. These are all the containers who are involved in carrying on distillation. Here, distillation is done with the help of fuel. They have lot of fuel to carry out distillation. I'm not saying that India should also do distillation because we don't need to do distillation for our consumers. But at least we should carry out some better filtration technique. Am I right? Yes, sir. Yes, sir. If you ever go to any sewage treatment plant, if you go to water treatment plant, you will get to know that how old they are. So if I talk about Delhi, Delhi's sewage treatment plant is very old, and it was planned keeping in view of the population of that time. But if you look at the population today's population, it is not meeting that expectation.
and lot of water is discharged into Yamuna river, and that's why Yamuna looks black, and lot of untreated water is going in that, and no proper treatment is given to water. And you must be aware that the riverside area is used for irrigation. They are using it to grow lots of crops like palak, like mooli and all, and that is sold in a local market which comes to your home. So basically, Dalits, especially East Dalits, are eating food which are grown with the help of sewage water, which are contaminated with lots of inorganic pollutants, which can be cancerous in long term. Do you know this? Are you aware of this? Anyone? Does anyone know about this? Joshna, have you heard of this? How infectious or poisonous these vegetables can be? So I request you to have a research on this, because while traveling last year, you always used to observe these things, that how these irrigation or agriculture activities being done beside Yamuna river, which is harmful for common man, and it is done with full potential. Nobody is there to stop them. So this is extremely harmful for you, for me, for everyone who is going to eat that crop or that vegetable. So what we need to have is we should have a proper sewage treatment plant in our country, and no water, zero water discharge in the river water. But on the contrary, in India, the sewage treatment ends by discharging water into the fresh river. Sewage water into the fresh river. This is how sewage treatment done in India. Nobody talks about that. This is never a topic of discussion in India. But this is the most important topic of discussion in India. The first topic. Second topic is providing safe drinking water. When I was a kid, I used to drink water with a tap. We never had water filters, but in today's scenario, you cannot live your life without water filter. So if you are drinking water without water filter, in the long term, you have to suffer, or you may suffer from serious repercussions of water impurities, which may lead to stones, which may lead to some poison diseases or toxic fatal diseases also. So I request you all to have a research on this also. I request you all to study research paper of the water content of Delhi. What kind of impurities are there? Why these water filters are promoted, and why you should have a water filter? Understood? Yes, sir. Okay. So in today's class, we have studied about this relation. I have another image of Bahrain, how they are carrying out distillation of water. Let's have a look on that also. This is sewage water treatment of Dubai. This is a Bahrain. When you look at foreign countries, you just get to see lots of good buildings, lots of greenery. You never see any sewage flowing on the river, because they have very, very smartly planned their city. That is very much important, to plan our city in a proper manner that no water gets lost in the city. So this is another distillation plant of another country, Bahrain. So your today's question is for research work is that listen to me. Don't need to write. No need to write. Just listen to me. What you are going to do, you will be doing a Google research on how different countries are doing their sewage treatment. You will watch. Will try to watch at least one video about sewage treatment in foreign countries. Do watch a video. This is just for learning purpose. This is not related to your syllabus.
but this is very much important as an individual, as a citizen, that you should know. Maybe in future, if you become CM or PM in the of our country, so maybe you get the chance to work on this. So I request you all to get into this, how sewage is being treated in other countries, how sewage system works in other countries, and how water is being treated before giving it to the household supplies. Do you think it's a good question? It can be explored. It should be explored. Yes, sir. Yes, sir. This is directly related to your health and every individual. See, I have done lots of study about all these things, because that's why I am very much aware of this. And 90% people does not take these things seriously, especially in India. But I want all my students to take all this seriously and spread this particular thing in the society. Importance of water filters and importance of sanitation and proper sewage system. Okay, so shall we end today's class? Yes. Do you have any doubts? No, sir. No, sir. How was today's class? Did you find it interesting? Yes, sir. That's great. Yes, sir. So, yes, sir. I hope you guys are also solving DPPs. Yes, sir. Yes, sir. Keep solving DPPs. If you have any doubt, you all have my number. You can ask your questions to me anytime. Okay. Chaliye. Bye to all of you. Sir, thank you, sir. भेजे थे सर आपके पास भेजे थे. क्या बेटा बस नोट्स भेजे थे सर. नोट्स हाँ नोट भेजना बेटा. नोट्स तो को भेजना है, वो बाय डिफॉल्ट है. सर हमने भेज दिए थे सर. हाँ जिसका मुझे मिल गया, मैंने कुछ नहीं बोला है. लक्ष्मेंद्र का नहीं था. हाँ बोलो बेटा. सर एक और बार अपनी ईमेल आईडी बता दीजिए. बेटा आप मुझे एक बार व्हाट्सएप कर देना, मैं आपको वहाँ भेज दूंगा. ठीक है. ओके सर. सर मैंने पहले भी आपको क्वेश्चन के लिए पूछा था सर, आपके पास नंबर भी होगा. मैंने आपको आंसर बता दिया था ना उसका, क्वेश्चन का. यस सर. हाँ एक मुझे उस पर पिंग कर दीजिएगा, हाई लिख दीजिएगा, मैं उसको दोबारा से रिवर्ट कर दूंगा. ठीक है बेटा. ओके सर. ओके चलिए. गुड नाइट टू ऑल ऑफ यू. गुड नाइट सर.